दोस्तों मैं हूँ आपका छोटू दोस्त। अरे मैडम दो पैकेट में क्या लाई है? लगता है आज मैडम कुछ अजीब गरीब चीज बनाने वाली है। अरे तो मलाई लाई है। अरे मैडम मुझे दे तो मैं भी खाऊंगा। चलो चलता हूँ ऊपर। ये तो बहुत ही जमी हुई मलाई लग रही है। अच्छा मैडम इसमें क्या? अरे इसमें तो लगता है चूरमे बिस्किट वाली। चलो मुझे भी पिला देना मैडम। दोस्तों तब तक बन रहा है, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हाँ मैडम। अरे मैं गिर गया मैडम, अरे छोड़ दो मुझे, गिर गया। अरे नहीं दिखाई दे रहा क्या? मैं मर जाऊंगा। अरे बहुत ही ठंड लग रहा है इसमें। अरे मैडम मुझे खाना मत, मैं मर जाऊंगा। अरे मैडम तो खाते जा रही दोस्तों। अरे लो मैं खा गई, मैं तो पेट में आ गया। अरे क्या भगवान मेरे पे इतना जुल्म क्यों करते हो? मुझे छोड़ दो यहाँ से।